काश ऐसा भी दुनिया में हो। पता दरअसल यह बंदा बहुत ज्यादा गरीब होता है और आज इसके घर पर कुछ मेहमान आते हैं तो ये बंदा उदास हो जाता है क्योंकि ये बंदा इतना ज्यादा गरीब होता है क्योंकि इसके घर पर आटा भी नहीं होता। तो ये बंदा उदास होकर अपने चूल्हे के आगे बैठ जाता है। तभी इसके दिमाग में एक खतरनाक आइडिया आता है और कुछ आटा को लेकर उसे कुछ बनाने में लग जाता है। लेकिन आगे इस बंदे के साथ मेहमान वाले लोगों ने ऐसा किया जिसे देखकर मेरी भी होश उड़ गए। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप लोग लड़की हो तो इस वीडियो को लाइक करो और लड़का हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में बताओ 20+20 कितना होता है। आखिर में तो ये बंदा इतना शानदार एक पिज्जा बना देता है कि मेहमान इसे खाकर हैरान हो जाते हैं।